नमस्कार दोस्तों, जैसा कि देख पा रहे हैं कि गर्मी बहुत है और मेरा ड्यूटी ख़त्म हो गया है। जैसे कि देख पा रहे हैं ट्रॉली लेकर जा रहे हैं हम अपना अब रनिंग रूम। जिस प्रकार इधर धूप देख रहे हैं, रनिंग रूम जाने के बाद पूरा चिल्ड हो जाएंगे कि प्रॉपर बहुत अच्छा व्यवस्था रहता है सारा चीज़। ये तो अच्छा है रनिंग स्टाफ के लिए। पूरा भीषण गर्मी अभी है। देखिए ये मेरा स्टेशन है।